तो गाइज आज मैं गया था अपने दोस्त के घर जहां मुझे उसने दिया है मल्टी यूएसबी बोर्ड जो पूरी तरीके से खराब था। इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले मैंने इसके पीछे के 2 स्क्रूज को खोला, फिर इसके बाद हम पीसीबी तक का पहुंच गए। पीसीबी को चेक करते समय मैंने देखा कि इसके स्विच से 2 वायर टूटे हुए हैं और एक वायर बोर्ड से टूटा हुआ है। स्विच को चेक करने से पता चला कि स्विच तो ठीक थे और इसका एक वायर इसके बोर्ड से टूटा हुआ था। वायर को जोड़ने के बाद मैंने देखा कि स्विच में भी दोनों वायर जोड़ने हैं। दोनों वायरों को मैं स्विच में जोड़ देता हूँ। वायर जोड़ने के साथ साथ फिर मैंने इसे चेक किया तो दोनों ठीक थे। और अगर आप यहाँ तक का वीडियो देख ही चुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि अगले वीडियो भी ऐसे आते रहेंगे। फिर इसके बाद मैंने इसे पूरी तरीके से कस लिया, फिर चेक किया तो ये पूरी तरीके से बन चुका था। दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।